हादी एक नेक दिल और मोहब्बत करने वाला लड़का था। एक दिन वो बाजार गया तो एक निन्हे कुत्ते को देखा जो एक कोने में कांप रहा था। उसका फर गंदा था और आंखों में डर भरा हुआ था। हादी ने नरमी से उसे उठाया और कहा, परेशान मत हो, मैं तुम्हारी देखभाल करूंगा। घर जाकर उसने कुत्ते को दूध पिलाया, साफ पानी से नहलाया और पुराने टोकरी में नर्म बस्तर बना दिया। किता खुशी से अपनी दम हिलाने लगा। चंद दिनों में दोनों के दरमियान एक खास दोस्ती कायम हो गई। वो साथ खेलते, साथ खाते और कभी एक दूसरे से जदा ना होते। एक दिन हादी ने बाजार में पोस्टर देखा, खुया हुआ कुत्ता, बुराहे करम मदद करें। हादी के दिल में हलचल मच गई। वो अपने दोस्त से जदा नहीं होना चाहता था, मगर जानता था कि असल मोहब्बत में कुर्बानी देनी पड़ती है। अगली सुबह वो कुत्ते को उसके असल घर ले गया। घर वाले खुशी से झूम उठे। उन्होंने हादी को गले लगाया और कहा, तुम जब चाहो उसे देखने आ सकते हो। कुत्ते ने हादी के हाथ को चाटते हुए जैसे कहा, शुक्रिया मेरे दोस्त। हादी मुस्कुराता हुआ वापस लौटा। इसके दिल को सुकून था कि उसने सही काम किया।